आज हम बात करने वाले हैं स्विफ्ट के बारे में। ये स्विफ्ट है 2020 का। इससे प्रॉब्लम ये है कि गाड़ी चालू जब हम ठंडे में चालू करते ना गाड़ी, तो गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम नहीं रहता। थोड़ा गर्म होने के बाद गाड़ी मिसिंग करना स्टार्ट कर देती और गाड़ी नॉकिंग भी होना स्टार्ट कर देता है इसमें। और इस गाड़ी चालू करने के बाद इसका जो धुएं का स्माइल है, एकदम अजीब तरीके का धुआं है। एकदम मतलब एकदम ख़राब धुआं है इसका। ख़राब एकदम धुआं मारती गाड़ी, एकदम अलग ही स्माइल आता है। देखेंगे, चेक करेंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है। अभी ठंडी गाड़ी करके मैं ना मिसिंग कर रही ना कुछ भी कर रही। गर्म में होने के बाद गाड़ी में मिसिंग भी करना स्टार्ट हो जाता और गाड़ी नॉकिंग भी करती, कड़कड़ कड़कड़ नॉकिंग भी करना स्टार्ट हो जाता। और गाड़ी बंद होने को भी रेस करते बराबर गाड़ी रेस भी नहीं होती। गर्म होने के बाद लगी रेस दिए तो गाड़ी बंद हो जाती है। चेक करेंगे इस पर क्या प्रॉब्लम है। इसमें डीजल डाल दिया गया है गलती से, उसकी वजह से गाड़ी मिसिंग कर रही और नॉकिंग भी कर रही। गाड़ी गर्म होने के बाद बंद भी हो जाती है गाड़ी। मैंने निकाला है पेट्रोल, ये देखिए। इसमें डीजल मिक्स है। अपने हाथ पे भी लेके देखा है, बस स्माइल भी लिया उसका। डीजल मिक्स का स्माइल आ रहा है इसमें। पाइपलाइन पूरा टैंक वगैरह खोलेंगे, इसके साफ़ सफाई करेंगे। टैंक निकाल दिया है बाहर। ये देखिए, इसके अंदर पूरा डीजल पेट्रोल मिक्स है इसके अंदर पूरा। ये चेंज करेंगे, उसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। टैंक पूरा क्लीन किया है। मोटर वही रखेंगे, मोटर क्योंकि अच्छा है, मोटर ख़राब नहीं है। मोटर कंटिन्यू प्रेशर देता है, सिर्फ डीजल पेट्रोल मिक्स होने की वजह से। पाँच से 10 किलोमीटर मैंने गाड़ी चलाया। 10 किलोमीटर एकदम बेहतरीन। ना चल रही गाड़ी, ना नॉकिंग कर रही, ना मिसिंग कर रही गाड़ी, ना गाड़ी बंद पड़ रही। क्योंकि पहले डीजल पेट्रोल मिक्स है, इसलिए गाड़ी मिसिंग भी करने का, नॉकिंग भी करने का और गाड़ी बंद भी हो जाने का बीच बीच में। लेकिन अभी ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी एकदम बेहतरीन हो गया है गाड़ी। डीजल पेट्रोल मिक्स होने की वजह से वैसा हो रहा था। पूरा टैंक का पेट्रोल साफ क्लीन किया है और इंजेक्टर क्लीन करके लिया है इसका। पूरा पाइपलाइन वगैरह क्लीन करके लिया है और दूसरा पेट्रोल डाला है इसमें अंदर। 5 लीटर अभी पेट्रोल डाल के ट्राई चालू है। अभी एकदम खटाखट गाड़ी हो गया है, अभी टेंशन नहीं है।